हेलो। आज हम बात करेंगे आरआरबी एनटीपीसी का वैकेंसी 2019 में ही आया था, लेकिन ये रिजल्ट देने में इतना देरी क्यों कर रहा है। इसका साइको का एग्ज़ाम 30/7 को ही समाप्त हो चुका था। ये बात करते हैं कि इसको रिजल्ट देने में इतना देरी क्यों हो रहा है। देखिए, जब वैकेंसी आया था 2019 में 35,277 पद आया था, तो उसी समय विभाग में ये पद खाली था। ये पद खाली था क्योंकि 2015 के बाद 4 साल बाद वैकेंसी आया था। ये पद खाली था, श्योर था। फिर भी ये 4 साल से ये क्यों लटका दिया है। जब 2 महीना पहले साइको इसका निकाला गया है, साइको हो चुका है, फिर भी ये रिजल्ट क्यों नहीं जारी कर रहा है। इसका 2 प्रमुख कारण है, आपको आगे हम बताएंगे। देखिए, इतना दिन हो गया लेकिन रिजल्ट अभी तक जारी नहीं किया गया। टाइपिंग टेस्ट भी हो चुका है, लेकिन इसका रिजल्ट लटका चुका है। चार साल तकरीबन हो चुका है वैकेंसी आया हुआ। पद खाली था, ये तो श्योर था कि पद खाली था, तभी वैकेंसी निकाला गया। लेकिन इतना समय क्यों लगा रहा है। इतना समय इसलिए लगा रहा है कि 2 प्रमुख कारण है, ये आपको हम बताते हैं। सबसे बड़ी कारण है रिजल्ट देरी होने का। सबसे बड़ा कारण है इलेक्शन अभी पास में नहीं है। देखिए, ये सरकार बहुत सा पद रेलवे का प्राइवेट कर दिया और बहुत सा पोस्ट ही समाप्त कर चुका है। इसका केवल स्टूडेंट के डर से ये वैकेंसी निकालता है, नहीं तो ये वैकेंसी निकाल भी नहीं सकता था। इसको पूरा शट डाउन करने का प्लान था। ये सबसे पहली बात है कि इसका इलेक्शन नहीं है। और दूसरी बात है आरआरबी ग्रुप डी का 1 लाख वैकेंसी जो निकाला हुआ था 2019 में, वो बस इसलिए निकाला हुआ था कि 2019 का इलेक्शन हम जीते। उस समय निकालने का ग्रुप डी वैकेंसी का कोई नहीं था, कोई कारण नहीं था, क्योंकि 2018 में ही वैकेंसी बढ़ा देना चाहिए था सरकार को। ये केवल रिजल्ट इलेक्शन जीतने के लिए निकाला था। 1 लाख वैकेंसी है। जब तक इसका एग्ज़ाम नहीं समाप्त हो जाएगा, तब तक आरआरबी क्या करेगा, एनटीपीसी का रिजल्ट नहीं देगा। क्योंकि जो स्टूडेंट को एनटीपीसी में रिजल्ट होगा, वही स्टूडेंट को ग्रुप डी में भी रिजल्ट होगा। इसीलिए 25,000 तकरीबन 30,000 बच्चा ग्रुप डी में आएगा, वो रनिंग में जाएगा, ज़रूर उसको निकालेगा। लेकिन ये बोलेगा कि हम 1 लाख पद भर चुके हैं ग्रुप डी में, मुश्किल से 50,000 ये पद भरेगा। यही कारण है, 2 प्रमुख कारण है, इसलिए आरआरबी रिजल्ट में देरी कर रहा है। आप ही सोचिए, 2019 का वैकेंसी पद उसी समय खाली था, भरने में इतना लेट हो रहा। प्रमुख कारण है इसका मन साफ नहीं है। यदि आप हम चैनल के साथ न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।